ओके, थैंक यू सो मच आदित्य. ओके, सो टुडे वी स्टार्ट विद अ न्यू चैप्टर सिंस द लास्ट चैप्टर. ओके या, ओके थैंक यू. या गुड आफ्टरनून एवरीवन, थैंक यू सो मच. ओके, सो टुडे वी स्टार्ट विद अ न्यू चैप्टर बिकॉज सिंस लास्ट क्लास वी हैव ऑलरेडी अंडरस्टूड अ कपल ऑफ कॉन्सेप्ट्स लाइक नंबर्स वी हैव अंडरस्टूड. So which was the first chapter, then several like classifications of those numbers, and then we have understood like factors, multiples, a lot of these basic concepts, right? And now for today we will start with the fourth chapter of class 6, okay, which is basic geometric ideas. So now yes. Okay. So we'll since today is the first class and basic geometrical ideas, the chapter that it contains very basic topics like just introduction of certain points. So today we'll cover all of those like introductory points, which is the entire chapter of class 6. But in the next class, what we'll do is we will try to enhance those points and we will try to expand those in terms of our syllabus, or how it will implement, or how we can kind of use some formulas of these particular like geometry and all in our numericals, like in CSAT or in any sort of like advanced numericals. So for now, today we'll understand what geometry is, how it came into this like entire, how we came to know about geometry, and everything about it. Okay, so I'll start with the terminologies first. Okay. So now, as we know, geometry, the entire this term can be divided into two parts. First is geo, like Shaurya sir is already teaching us geography. So we can definitely understand from that part as well ki geo basically means earth, everything about earth. Right, and then metron, or like we in mathematics we have, or we will also come across metric system. So metron is the word that also kind of the origin of that metric system as well. So metron means measurements, and which is the basis of mathematics as we know, right? So then so there are certain very easy kind of terminologies which we probably know, but we'll just expand and try to know with we'll try to understand with illustrations in a better way. Okay, so first is points. So points, as all of us know, it's just a dot. Like sometimes it's even invisible. Like for example, if we see in a night sky, if we see a star, we will see that it appears to be a dot in front of us, right? And if we like a bigger dot or a bigger form of, if we kind of intensify that dot, it can form into a circle also. So it will have a circumference, it will have a radius of its own. But dot is basically, or a point is something that is mostly like something which is kind of invisible only, and it is as tiny as it can be. Okay, and what is the purpose of a point is it denotes location. Like it denotes I would say it denotes a place or a place value or a location of something. For example, if this point like you're seeing, right, this one, so this is towards the left side of if I am the reference point, then this is towards the left side of from me, right? Similarly, I think from you all also it will be in the left side. If I consider this point in the right side, if I make a point in the right side, so it would be in the right side of where I am sitting or wherever you are sitting, right? So if we consider us to be the reference point, wherever, if we consider our laptop or our mobiles to be our device to be the reference point, so it would be in the opposite direction. So for our devices, it would be in the left side of my device. This point will be in the left side of my device. I hope it's
I hope my cursor is visible. So this point would be in the left side. So it the location of a point will depend on the reference point. And I won't elaborate reference point any further, because that's not what we are here to do. Because Yash, even sir has also mentioned, Shorty sir has also mentioned a couple of times, like reference point about Earth and all of those things, right? So reference point is quite clear, I think, to everyone. So now we move forward with the next terminology, that is the line segment. So line segment is basically a line only, but it will have two ending points. So for example, two points pakad liye hum logon ne, theek hai, and we are kind of trying to join those two points. So it's a little tera, but then bear with me, because okay, so this, if we join these two points, then it would form a line, theek hai, and line segment it would form. So this is a line segment. And what is a very important property of line segment? That is, it will always have a beginning point and always have an ending point as well. So A and B, we can say A and B is a line segment. Okay. And the next terminology that comes after, like, तुरंत बाद line segment के बाद ही हम लोगों के दिमाग में आता है, what is line? Okay. So line is basically something that we can extend beyond the reference points of line, right? So एक के आगे तक भी जा सकता है. If this is A, I'm drawing it again, okay? And this is B. So line will be something that can move beyond the B point and beyond A point as well. So the major difference between a line segment and a line is, लाइन सेगमेंट का एक डेफिनेट बिगिनिंग पॉइंट और एंड पॉइंट रहता है, एंड लाइन का नहीं रहता है. सो द रिप्रेजेंटेशन ऑफ लाइन इज जनरली लाइक दिस, ए बी, दिस इज द रिप्रेजेंटेशन ऑफ अ लाइन सेगमेंट, लाइन. ओके, एंड लाइन सेगमेंट का बस एक छोटा सा लाइन जिसका एक एंड, लाइक एंड पॉइंट और स्टार्ट पॉइंट भी है. आई होप इट्स क्लियर. एंड ओके, बहुत ही बेसिक टर्मिनोलॉजीज है, तो इसीलिए थोड़ा सा जल्दी जल्दी आज की क्लास भी खत्म हो जाएगा. नाउ सो यस, सो अनलाइक, ओके ग्रेट, सो अनलाइक, जैसे यहाँ पे भी आप देख सकते हो कि अनलाइक अ लाइन, लाइक लाइन के लाइन सेगमेंट का एक डेफिनेट लेंथ रहता है ऑफकोर्स, बिकॉज उसका एक डेफिनेट स्टार्ट पॉइंट और एक एंड पॉइंट भी रहता है. मतलब और बोल सकते हो कि दोनों एंड पॉइंट, क्योंकि यहाँ पे तो अगर इस तरफ से स्टार्ट करें तो ये वाला एंड पॉइंट हो जाएगा, राइट? अगर ये मतलब नेमिंग के ऊपर डिपेंड करता है कौन सा आपका एंड पॉइंट होगा, ओके? बट देन या इट वुड हैव टू एंडिंग पॉइंट्स एंड इट वुड हैव अ डेफिनेट लेंथ, एक डेफिनेट लेंथ है यहाँ पे. अगर इसको मेजर करेंगे हम लोग, लाइक इफ यू आर मेजरिंग द ए एंड द बी पॉइंट, देन इट वुड कम अराउंड फॉर से 1, 2, 3 सेंटीमीटर और समथिंग, इट वुड कम अराउंड. Probably, I'm not sure, but then it approximate 3 centimeter या फिर 3.5 या 4 centimeter के अराउंड आ जाएगा ये वाला, ठीक है? तो अभी intersecting line क्या होता है? Lines हम लोगों को समझ आ गया अभी तक, ठीक है? लाइन का कोई सीमा नहीं रहता है, इट कैन गो वेर एवर यू वॉन्ट टू, इट इज एन इनफाइनाइट पॉइंट. अगर कोई अगर किसी लाइन का हम लोगों को पता है, लाइक द लेंथ, वी आर अवेयर ऑफ द लेंथ ऑफ पर्टिकुलर लाइन, देन इट वुड बी कंसिडर्ड एज अ लाइन सेगमेंट, ठीक है? एंड अभी लाइन इज, इट कैन गो बियॉन्ड द पॉइंट्स, लाइक इट कैन गो बियॉन्ड बोथ एंड पॉइंट्स, इट कैन गो बियॉन्ड, लाइक ए और बी जैसे आप एंड पॉइंट है एक लाइन सेगमेंट का, तो उसका बियॉन्ड जा सकते हैं, ठीक है, विदाउट एनी एंड. अभी इंटरसेक्टिंग क्या होता है? इंटरसेक्टिंग लाइन है बेसिकली एक कॉमन पॉइंट, ओके? तो अभी हम लोगों ने लाइन के बारे में जान लिया, तो अभी लाइन सेगमेंट क्या, लाइन सेगमेंट या फिर लाइन अगर आप पकड़ लीजिए, तो इंटरसेक्शन क्या होता है? इंटरसेक्शन एक कॉमन पॉइंट होता है, मतलब दो लाइन आप ड्रॉ कर लीजिए और उन दोनों का एक मीटिंग पॉइंट. फॉर एग्जाम्पल, फॉर से मैं यहां से कश्मीर जाने वाली हूँ, ठीक है, एंड मी एंड माई फ्रेंड, एंड माई फ्रेंड इज मूविंग फ्रॉम, मैं कोलकाता से
कश्मीर जा रही हूँ, ठीक है, और मेरी दोस्त लाइक शी इज ट्रैवलिंग फ्रॉम साउथ, फॉर एग्जाम्पल तेलंगाना, शी इज ट्रैवलिंग टू लाइक टू लाइक हम लोग जा रहे हैं अभी कश्मीर जा रहे हैं, ठीक है, एंड उसमें हम लोगों ने डिसाइड किया है एक इंटरसेक्टिंग पॉइंट रहेगा हम लोगों का, एक मीटिंग पॉइंट रहेगा, दैट वुड बी दिल्ली. दिल्ली से हम लोग मीट करेंगे और हम लोग विल ट्रैवल टूवर्ड्स लाइक पकड़ लीजिए, अगर इंडिया का अगर मैप हो गया लाइक समथिंग लाइक दिस, तो यहाँ से हम जा रहे हैं और ये साउथ से आ रही है, तो वी आर काइंड ऑफ कंसिडरिंग, दिस इज नॉट अ लाइन बट देन थोड़ा सा अजीब सा लाइन बन गया अभी, ठीक, थोड़ा सा स्ट्रेट लाइन आप सोच लीजिए अभी, ओके दिस ओके, एंड देन अगर कोई पकड़ लीजिए मुंबई से जा रहा है, ठीक है, एंड समवेयर इन द मिडल इट विल प्रोबेबली ये उत्तराखंड चला गया, मतलब जो भी है यहाँ पे, अगर दिल्ली हम लोग समझ रहे हैं तो दिस इज द इंटरसेक्टिंग पॉइंट, तो हम लोगों ने एक पॉइंट, एक मीटिंग पॉइंट दिल्ली पकड़ लिया, तो दैट वुड बी काइंड ऑफ द इंटरसेक्टिंग पॉइंट, ठीक है. तो वैसे ही लाइन का क्या होता है, अगर एक दो लाइन पकड़ लेते हैं हम लोग और उसके जो मीटिंग पॉइंट होता है, ठीक है, दिस इज द इंटरसेक्टिंग पॉइंट, फॉर एग्जाम्पल दिस इज पी, एक नेम दे रहे हैं यहाँ पे, जैसे डी है तो दिस वुड बी पी और यू कैन टर्म इट एज डी एज वेल, तो इसको फिर पी और क्यू लाइन का और ए और बी लाइन का, ए और बी, ए एंड बी इज इंटरसेक्टिंग एंड पी एंड क्यू, ये दोनों का इंटरसेक्टिंग पॉइंट जो है दैट इज दैट विल बी डी, ठीक है, तो डी इज द कॉमन पॉइंट अभी, दैट इज अबाउट इट. एंड देन ये रोड्स के ऊपर वी कैन सी लाइक देर आर लाइक इंटरसेक्टिंग पॉइंट, जैसे कि चौक काइंड ऑफ, कभी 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 रोड्स में हम लोग देखते हैं कि कहीं पे जा रहे हैं तो वहां पे देर आर पॉइंट्स, देर आर दिस चौक्स वेर इन फ्रॉम विच देर आर डिफरेंट रोड्स दैट इमर्जेस फ्रॉम दैट पर्टिकुलर पॉइंट, तो ये एक इंटरसेक्टिंग पॉइंट हो जाता है, ठीक है, ऐसे हम लोग देख सकते हैं काफी टाइम. अभी नेक्स्ट जो आपका इंफॉर्मेशन, मतलब नेक्स्ट जो टर्मिनोलॉजी आ जाता है, तो इफ एनीबडी आस्क्स कि इंटरसेक्टिंग लाइन का जो डेफिनेशन है, दैट वुड बी वेरी सिंपल, इफ टू लाइंस हैव अ कॉमन पॉइंट, कॉमन मीटिंग पॉइंट, इफ टू लाइंस हैव अ कॉमन पॉइंट देन इट वुड बी इंटरसेक्टिंग लाइंस, ठीक है. नेक्स्ट आपका पैरेलल लाइंस आ जाता है, पैरेलल लाइंस आर कंप्लीटली डिफरेंट, एनीवन हैव एनी क्वेश्चन, सीजर्स हैव, या राइट श्रुति शुक्ला, राइट, एब्सोल्युटली राइट, सीजर्स एज वेल, ओके, सीजर्स मतलब जिससे हम लोग कट करते हैं कैची बेसिकली, तो इसका अगर ये हैंडल हो गया तो इसका भी एक इंटरसेक्टिंग पॉइंट रहता है, जो कि पिवट पॉइंट भी बोल सकते हैं आप, पिवट हो जाता है ना यहाँ पे, एक वो होता है पी आई वी ओ टी, हाँ, तो यहाँ पे एक वो रहता है, वो काइंड ऑफ एक ज्वाइन, दोनों पार्ट को यहाँ पे ज्वाइन कर देते हैं, एंड दिस इज मूवेबल एज वेल, ये वाला पार्ट तो मूवेबल होता है आपको पता है, ये वाला पार्ट भी, तो ये एक इंटरसेक्टिंग पॉइंट है जैसे श्रुति ने बताया, यू आर राइट श्रुति. सो अभी पैरेलल लाइंस में अगर हम लोग देखने की कोशिश कर रहे हैं कि व्हाट इज पैरेलल लाइंस, तो पैरेलल लाइंस क्या होता है कि लाइंस लाइक दिस डू नॉट मीट विथ ईच अदर एंड विच आर कॉल्ड पैरेलल लाइंस. सो बेसिकली दो लाइन आप, जैसे कि ये दोनों लाइन ही आप देख लीजिए, एक लाइन सेगमेंट हो गया यहाँ पे, जैसे कि दोनों का एंड पॉइंट है, और एक लाइन हो गया ये वाला ए और बी, फॉर एग्जाम्पल दिस इज ए नॉट बी नॉट और दिस इज ए वन एंड दिस इज ऑल्सो ए नॉट बी नॉट, बट ये जो पूरा लाइन है, तो इन दोनों को अगर पकड़ लेते हैं तो ये कभी मीट नहीं करेगा, ये अगर हम लोग लाइन सेगमेंट को तो बढ़ा नहीं सकते पर लाइन को तो आगे लेके जा सकते हैं, तो इफ देर आर टू लाइन्स लाइक पैरेलल, लाइक दो लाइन एक दूसरे के आगे सामने सामने है, ठीक है, तो दो लाइन कभी भी मीट नहीं करेगा, क्योंकि ये इस तरफ चला जाएगा और दिस पॉइंट विल ऑल्सो मूव फ्रॉम दिस साइड ओनली एंड दिस बी पॉइंट विल ऑल्सो मूव टूवर्ड्स द राइट ओनली, एंड ये जो नीचे वाला लाइन है ये भी अपने हिसाब से आगे तक मूव करेगा, अगर सामने कोई हिंड्रेंस नहीं है और सामने कोई भी कंडीशन या हिंड्रेंस नहीं है तो ये कभी भी मीट नहीं करेगा. सो दिस टू पॉइंट वी कैन से दिस लाइन एंड दिस लाइन,
these two are parallel lines. So parallel lines का यही property होता है कि ये दो line कभी भी meet नहीं करता. For example, अगर आप एक ruler को याद करें, like scale, बचपन का जो scale होता था 15 centimeter हो गया या फिर 30 centimeter big scales या smaller scales, तो वो scales के जो ये वाले edge होते हैं, this two part of ये जो sides होते हैं, आप edge ये जो साइड्स होता है, ये तो कभी एक दूसरे के साथ मीट नहीं करेगा, बिकॉज दीज टू आर पैरेलल टू ईच अदर. सिमिलरली यही डायग्राम से मुझे याद आ गया, क्योंकि या पिन्स ऑफ प्लग. ओके, सो यही डायग्राम से मुझे याद आ गया क्योंकि राइट नाउ आईपीएल इज ऑल्सो गोइंग ऑन. सो क्रिकेट पिचेस. So cricket pitches, I think, Digiraj, do you want to say something? You have, okay, no, by mistake. Okay, no problem. So now, agar aap cricket ke pitch bhi dekhte ho, to jo elongated, jo length wala side hota hai, theek hai, those two part will also never meet because those two part are, like those two sides are parallel to each other. Similar way mein railway tracks jo hota hai, रेलवे ट्रैक्स में जो ट्रैक्स का जो रेल्स होते हैं, लाइक जो रेलिंग होता है, दैट वोंट मीट विथ ईच अदर बिकॉज वो भी पैरेलल है एक दूसरे के साथ. ठीक है, रेल की राइट तनु, नो प्रॉब्लम दिगिराज. ओके, सो डेफिनेटली वी कैन अंडरस्टैंड व्हाट आर पैरेलल लाइंस एज वेल. अभी इसके बाद आता है आपका, these are very clear because these are very easy concepts and point ho gaya, line segment ho gaya, line intersecting lines ya parallel lines, all of these are basic geometrical ideas jo ki hamare basis form karte hain hamare day to day life mein bhi. It is the basic measurement ya fir basic aapka day to day life lead karne ke liye, aapko ek clarity dene ke liye, ek logical thought process को इंस्टिगेट करने के लिए दीज आर यूज्ड. ओके, आफ्टर दैट आपका आ जाता है रेज. आपको पता है कि सन रेज, दीज आर लाइक वेरी कॉमन टर्म्स, सन रेज. फिर आपके अगर टॉर्च हो गया, टॉर्च के अंदर से जो लाइट निकलता है वो भी एक रे के फॉर्मेट में ही निकलता है. ठीक है, सिमिलर वे में अगर आप एक लाइट हाउस देख ले, मतलब जो सी के पास नहीं रहता लाइट हाउसेस, जो कि आपका आपके जो सी के पास में जो भी शिप्स आ रहे, तो वो शिप्स को, दिस इज नॉट शिप, दिस इज बोट. ओके, मतलब जो भी शिप्स आ रहे तो वो शिप्स को इट गिव्स लाइक काइंड ऑफ अ डायरेक्शन सॉर्ट ऑफ, कि यहाँ पे एक लैंड है, एक लैंड मास है यहाँ पे, तो इट काइंड ऑफ गिव्स देम अ काइंड ऑफ डायरेक्शन. ठीक है, तो यहां से ये जो लाइट हाउस है, लाइट हाउस के जो लाइट है, ये एक एंटायर हाउस रहता है तो ऊपर एक लाइट रहता है, तो वहां से भी जो रेज निकलते हैं, दोज रेज डायरेक्ट अ सॉर्ट ऑफ डायरेक्ट पीपल और डायरेक्ट बोट्स. ठीक है, तो अभी रे का क्या फॉर्मेट या रे का क्या आपका क्या लॉजिक है. रे इज बेसिकली क्या होता है रे में, कि एक स्टार्टिंग पॉइंट तो रहता है पर रे का कोई एंडिंग पॉइंट नहीं रहता है. ठीक है, तो फॉर एग्जाम्पल अगर सन भी आप पकड़ लीजिए, तो सन तो एक सोर्स है, दिस इज सन. ओके, दिस इज मतलब छोटा सा सन है, पर दिस इज सन, तो दिस इज द सोर्स पॉइंट ऑफ दिस लाइट. सन के सनलाइट का ये सोर्स पॉइंट तो है, ये सन, ये सनलाइट का सोर्स पॉइंट तो है, पर इसका इसका तो कोई एंड पॉइंट नहीं है, लाइक ये चलता ही जाएगा. तो रेस का कोई एंड पॉइंट नहीं होता है. ठीक है, मतलब रेस का कोई ऐसा पॉइंट नहीं होता है, एक स्टार्टिंग पॉइंट रहता है, पर देर इज नो एंड, मतलब एक जो भी डायरेक्शन में जा रहा है, इट विल मूव ऑन, लाइक इट विल गो ऑन. ठीक है, वो एंडलेसली मूव करता है. अभी ये एंडलेसली मूव करेगा, मतलब इसका कोई सीमा नहीं है. ठीक है, एंडलेस. तो बेसिकली रे इज अ पोर्शन ऑफ लाइन ओनली. तो आप समझ पा रहे हो कि अगर हम लोग जब लाइन देख रहे थे, लाइन का दो पॉइंट, दो एंड पॉइंट ही अपने अपने डायरेक्शन में मूव करता रहता है. ठीक है, लाइन, इफ दिस इज अ लाइन वी हैव सीन,
तो लाइन में, लाइन के जो एंड पॉइंट्स हैं तो वो अपने अपने डायरेक्शन में इट कीप्स ऑन मूविंग, बट देन रे फ्रॉम दिस पार्ट वी कैन अंडरस्टैंड कि रे इज अ पार्ट ऑफ लाइन ओनली. फॉर एग्जांपल इफ दिस वी कंसीडर एज द सोर्स देन दिस पार्ट विल बी द रे. ठीक है. सो एंड ये वाले डायरेक्शन में, राइट वाले डायरेक्शन में ये एंडलेसली मूव कर रहा है, तो राइट वाले डायरेक्शन में ये मतलब ये अपने हिसाब से जाएगा. अभी अगर कोई हिंड्रेंस ना मिले तो ये लाइक इट विल मूव ऑन, एंड अगर कोई हिंड्रेंस आ जाता है तब वो फिर रे नहीं रहेगा. अगर ये कहीं पे आगे जाके स्टॉप हो जा रहा है सो दैट वुड अगेन बिकम अ लाइन सेगमेंट. ठीक है. ये अगर मूव करता ही रहेगा मतलब एंडलेस डायरेक्शन पे अपने इनिशियल पॉइंट से, मतलब अपने जो सोर्स पॉइंट है वो सोर्स पॉइंट से अगर वो एंडलेसली मूव करता रहेगा तभी वो रे माना जाएगा. ठीक है. तो एग्जाम्पल्स में हम लोगों ने देख लिया कि टॉर्च के जो लाइट होता है, फिर लाइट हाउस में भी इट्स द सेम लॉजिक. तो बेसिकली लाइट रेज और लाइक सन रेज, वी आर वेरी काइंड ऑफ वेल नोन अबाउट दिस टर्मिनोलॉजी सन रे, तो इसीलिए दिस कम्स वेरी इजिली इन आवर हेड. अभी कर्व आ गया, तो कर्व इज अनदर वेरी इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट. कर्व में क्या होता है ना, इफ अ कर्व डू नॉट क्रॉस इटसेल्फ तो वो सिंपल कर्व के अंदर आ जाता है. और वो कर्व क्या होता है, और कर्व का दो और लाइक क्लासिफिकेशन रहता है, दो और डाइवर्सिफाई कर सकते हैं कर्व को, एक ओपन कर्व में और एक क्लोज कर्व में. ठीक है. अभी कर्व समझते हैं हम लोग क्या होता है. ठीक है. कर्व इज एनीथिंग बट अ काइंड ऑफ बट अ स्ट्रेट लाइन. ठीक है. एक स्ट्रेट चीज के अलावा जो भी दुनिया में है वो सब कुछ आप कर्व के अंडर डाल सकते हैं. फॉर एग्जाम्पल अ क्रीसेंट मून. ठीक है. गोल वाला मून नहीं. ठीक है. ये जो क्रीसेंट वाला मून होता है. ठीक है. या हाफ मून, या फिर आप एट, अगर आपको आप एट को पकड़ लीजिए, एट भी एक कर्व ही है. नाइन, नाइन वी कैन ऑल्सो कंसिडर एज अ कर्व बिकॉज द एंटायर पोर्शन, एंटायर काइंड ऑफ line that forming nine is not a straight line, but one ko hum curve nahi like kind of consider kar sakte because it is a straight line. Abhi two bhi ek curve hai, three, four, sare numbers hi lagbhag aapka curve hi hai. Theek hai. To straight line ke alawa jo bhi hai sab kuch. Abhi कुंडलिनी मतलब तनु, कैन यू एक्सप्लेन व्हाट इज कुंडलिनी मेरे को. आई एम इंस्टेंटली आई एम नॉट एबल टू रिकॉल द मीनिंग ऑफ इट. ओके. सो नाउ जो क्लोज कर्व और जो ओपन कर्व का जो कॉन्सेप्ट है दैट इज अगेन यू कैन कंसिडर जैसे कि टू, दो नंबर ले लेते हैं, टू और एट. ठीक है. टू एक ओपन कर्व के अंडर आ जाता है क्योंकि इसका ना ये आगे जाके कहीं पे ये दो पॉइंट जो स्टार्टिंग पॉइंट और एंडिंग पॉइंट है वो कहीं पे मीट नहीं कर रहा है. पर एट जब हम लोग देख रहे, एट वाला जो आपका एट जो नंबर है वो एक क्लोज कर्व के अंदर आ जा रहा है. राइट. क्लोज कर्व के अंदर आ जा रहा है क्योंकि ये आपका एक जो इसका जो स्टार्टिंग पॉइंट है कहीं से भी आप स्टार्ट कीजिए और इसका एंडिंग पॉइंट भी एक है. सिमिलर वे में जीरो इज आल्सो अ क्लोज कर्व. वो एक उसके अंदर का एक सरफेस, यू कैन अंडरस्टैंड उसके अंदर का एक रीजन है. ठीक है. सो रीजन के मतलब अभी आप अगर जाना चाहते हो तो रीजन इज बेसिकली अ इंटीरियर पोर्शन ऑफ अ कर्व दैट एनक्लोजेस विद इन द बाउंड्री. मतलब ये जो बाउंड्री है जीरो का, जीरो के अंदर जो भी पोर्शन आ रहा है, इट दिस एंटायर बाउंड्री ऑफ जीरो इज एनक्लोजिंग दिस एरिया, दिस रीजन, द एंटायर एरिया, द इंटीरियर ऑफ द कर्व. तो ये वाला पार्ट आपका रीजन, रीजन बोल सकते हो आप. ठीक है. दिस इज अबाउट इट. एंड अभी देर आर नो मोर लाइक नंबर के अलावा भी अगर आप कुछ भी आप बना लीजिए. इफ दिस इज समथिंग दैट यू आर कंसिडरिंग, सो दिस वुड बी एन ओपन ओपन आपका ओपन कर्व.
सिमिलर वे में, जैसे जैसे जब आर्यन पढ़ा रहा था तो ही वाज टॉकिंग अबाउट लाइक क्लोज सर्किट्स एंड ओपन सर्किट्स, तो तब भी हम लोगों ने समझा था कि ओपन सर्किट तब होता है जब स्विच हम लोग क्लोज नहीं करते, तो वहां पे एक ओपन मतलब एक छोटा सा ओपन एरिया रह जाता है. तो कर्व में भी सिमिलर वे में कहीं पे भी अगर आपका छोटा सा भी एक ओपन एरिया रह गया, तब दोनों स्टार्टिंग पॉइंट और एंड पॉइंट के बीच अगर वो क्लोज नहीं हो रहा है दोनों पॉइंट, तो वो एंटायर कर्व को हम लोग क्लोज कर्व नहीं बोल पाएंगे. दैट वुड रिमेन एन ओपन कर्व फॉरएवर अंडर एंड अनलेस वी आर क्लोजिंग दैट स्टार्टिंग एंड बिगिनिंग पॉइंट. सिमिलर वे में हम लोगों ने इलेक्ट्रिक सर्किट्स में भी हम लोगों ने देखा कि इलेक्ट्रिक सर्किट्स में भी देर आर क्लोज सर्किट एंड ओपन सर्किट्स. ओके, अभी आपका पॉलीगन्स, आई होप दीज आर लाइक अंडरस्टैंडेबल, लाइक everyone is able to understand. And Tanu, you asked me about kundalini. I am unable to recall the meaning of it. If you could tell me what is a kundalini. You are talking about chakras and all, like kundali jo divine, okay, yeah, yeah, divine form of energy. Okay, right. I thought so. Okay, so yeah, it is a curve. So in my knowledge, it would be a curve only. It forms an entire circle of energy, right? Yes, it consists of seven chakras, right? So the chakras are like chakras are basic, jo chakras ke form rehta hai, those are like closed circle only, like closed curve only basically. If anyone is aware about like Tanu's question, in my knowledge I think it would be a closed one, or it is a form of curve only, but then if you are talking about the entire series of jo chakras rehta hai, then it is a form of like jo spinal cord se jo entire ye agar hum log spine pakad rahe aur it like head ke upar se start hota hai na, and abhi head like forehead mein ek rehta hai, fir apne neck mein there is one, heart mein there is one, then in nabhi chakra is there one, and then another down portion is there. We have seven and all. So those will be okay. It's a random message. Okay, no problem, Danu. I'm just trying to understand your query. No problem. So if you're considering the entire seven chakras that are formed in the spine, that are there, considering the entire spine, so it would be in. Yeah, it is very close. It is very close in a series, but it is not a clear curve. Right. Okay. Okay, so Avinash has answered it. I was not very aware about it, but then yeah. Thank you so much, Avinash, and thank you for the question as well. It was very interesting, interesting concept. Okay, Abhi, so we can move forward with polygons. I hope. So all of these, like ye curve agar pakar liye, and all of these also are a form of two-dimensional shapes. Like 2D shapes, हम लोगों ने सुना है कि 3D shapes and 2D shapes. There are concepts of 5D and 4D as well, but those are like बहुत अलग से concepts है, so we'll stick to the 2D part of it for now. So polygons में क्या होता है ना, they are like 2D shapes only. ठीक है, 2D shapes मतलब two dimensional, मतलब x axis और y axis अगर पकड़ लेते हैं, तो दीज आर लाइक 2D शेप्स को हम लोग यहाँ से वी कैन डिटरमाइन दीज काइंड ऑफ कॉन्सेप्ट्स फ्रॉम हियर. ओके, सो अगेन दीज आर लाइक डिफरेंट पार्ट्स ऑफ मतलब डिफरेंट कॉन्सेप्ट्स ऑल टुगेदर, बट देन वी विल जस्ट अंडरस्टैंड द बेसिक्स ऑफ इट. तो पॉलीगन्स में क्या होता है कि स्ट्रेट लाइन्स जितने भी आप पकड़ लीजिए, स्ट्रेट लाइन्स सारे को एक साथ कनेक्ट करके एक क्लोज अगर एक शेप बना रहे आप, तो दैट लाइंस मतलब वो सारे लाइंस आप सारे को कनेक्ट करके
एवरीथिंग कनेक्टेड टुगेदर, एवरीथिंग कंबाइंड टुगेदर, आप एक शेप बना रहे, कैसे भी शेप बनाइए वो आपके ऊपर है. यू आर नॉट बाइंड, लाइक फॉर एग्जाम्पल आप पांच लाइन्स पकड़ रहे एंड यू आर कंबाइनिंग दोज फाइव लाइन्स टू फॉर्म अ शेप. तो वो शेप आप पांच लाइन कैसे भी आप अरेंज कीजिए, दैट इज अप टू यू, ठीक है. बट वो शेप जो बनेगा दैट वुड बी टर्म्ड एज अ पॉलीगन, और टू एक्सपैंड इट इन अ बेटर वे इट वुड बी अ पेंटागन. ओके, पांच लाइन्स, तो वो डिफरेंट, वो आगे जाके हम लोगों को समझ में आएगा कि पेंट मतलब पांच होता है एंड हेक्स मतलब फिर सिक्स होता है. सो ऑल ऑफ दोज आर डिफरेंट, लाइक आगे जाके दोज कॉन्सेप्ट्स आर देयर. बट फॉर नाउ वी कैन से कि लाइक कुछ भी लाइंस आप पकड़ लीजिए, फॉर एग्जाम्पल फोर लाइंस, ठीक है, चार लाइंस ए बी सी डी ई एफ जी एच, ठीक है. अभी ए बी को आप यहां पे लगा लिए, ठीक है, आपको सी डी को यहां पे लगाने के मन है तो आप सी डी को यहां पे लगा लिया, ठीक है. सिमिलर वे में यहाँ पे ई एफ को लगा लिया और जी एफ जी एच को यहाँ पे लगा लिया, तो ये जो एंटायर फॉर्मेशन, ये जो आपने बनाया एंटायर, सो इट वुड फॉल अंडर आ पॉलीगन ओनली, ठीक है. कुछ भी शेप्स आप पकड़ लीजिए, फॉर एग्जाम्पल यू आर मेकिंग, आप बहुत सारे लाइन्स ले लिए, देर इज वन लाइन हियर और एक लाइन यहाँ पे, आपने और एक लाइन यहाँ पे ले लिया और यहाँ पे और एक लाइन ले लिया, ठीक है. You are very aware कि this forms a triangle. अभी similar way में आपने और दो lines ले लिए और यहाँ पे kind of attach कर दिया, ठीक है, वो lines. तो this will also form like, this will also be a polygon only. Like ये भी एक polygon के अंदर ही आ जा रहा है. तो straight lines, जितने भी straight lines आपको लेना है आप ले लीजिए, and you are combining all of it, you are connecting all of it to form a shape. But वो shape हम लोग को ध्यान रखना पड़ेगा, that shape should be a closed shape. मतलब उसके रीजन, उसके जो इंटीरियर एक रीजन होना चाहिए, दैट शुड बी अ क्लोज्ड शेप, ठीक है, दैट शुडंट हैव एनी ओपनिंग पॉइंट ऑफ इट, ऑफ इट्स ओन, ठीक है. सिमिलर वे में बहुत सारे आप यहाँ पे, दिस इज ऑल्सो अ पॉलीगन, हट शेप जो होता है, घर वाला घर टाइप का शेप जो हम लोग बचपन में बनाते थे, दिस इज ऑल्सो इट. देन अनदर शेप इज देयर, दिस इज देयर, सो या, सो अ लॉट ऑफ थिंग्स आर कम्स अंडर पॉलीगन. सो नाउ जैसे हम लोगों ने देखा कि पॉलीगन्स आर फिगर दैट विल बी लाइक सिंपल क्लोज्ड फिगर, आप बोल सकते हो कि दीज आर वेरी सिंपल क्लोज्ड फिगर, कोई भी कॉम्प्लिकेशन नहीं है इसमें, दीज आर सिंपल क्लोज्ड फिगर. और जो कि एंटायरली, ये सारे फिगर्स आप समझ पा रहे हो कि एंटायरली मेड अप ऑफ लाइन सेगमेंट, ठीक है, Aastik, you have raised your hand, so I'll unmute you if you want to say something. Yes, Aastik, I hope you can unmute yourself now and you can talk as well. Aastik, do you want to say something? Yes, Aastik. Okay. I guess it was my mistake. No problem. Okay. So now we'll understand like couple of other things right now. So couple of other things में आ जाता है कुछ terminologies जो कि आपका shapes और ये geometric shapes समझने में ही काम आएगा. First is sides. और second हो गया आपका vertices, vertex. सुना होगा आप लोगों ने. और फिर आपका आ जाता है फिर डायगोनल्स, ठीक है. पहले हम लोग साइड समझते हैं, ठीक है.
तो एक अच्छे से ड्राइंग बना लेते हैं, क्योंकि ये सारे ड्राइंग बहुत हैपजर्ड है, तो ठीक है. फॉर एग्जाम्पल दिस इज अ पॉलीगन वी आर कंसिडरिंग, क्लोज्ड है सब कुछ, ठीक है, सब कुछ बंद है. तो ये क्लोज सिंपल फिगर हो गया, और ये इंटायरली लाइन सेगमेंट से भी हम लोग बना रहे हैं, बिकॉज ये तो लाइंस एक्सटेंड नहीं होगा, ये इसका खुद का बिगिनिंग पॉइंट और एंड पॉइंट, लाइक एंड पॉइंट, दो स्पेसिफिक एंड पॉइंट है. तो ये वाला पॉइंट हम लोग ए बी पकड़ ले रहे हैं, ए बी, दिस इज बी सी, दिस इज सी डी, एंड दिस इज ई, ठीक है. अभी ये एंटायर डायग्राम में ये जो फिगर फिगर है, ठीक है, ये जो एफ फिग वन इसका नाम दे रहे, ठीक है. अभी ये वाले एंटायर डायग्राम में आप देख पा रहे हो कि ए बी एक लाइन सेगमेंट है, ठीक है, जो कि पॉलीगॉन को बना रहा है, और ये एक पॉलीगॉन का साइड बन गया. मतलब क्या, एक लाइन सेगमेंट फॉर्मिंग अ पॉलीगन इज कॉल्ड इट साइड. मतलब ये ए बी एक साइड बन गया ऑलरेडी. सिमिलर वे में ये भी एक साइड है, बी सी वाला पार्ट, ठीक है. फिर सी डी भी एक साइड ही है, और डी ई भी एक साइड है, और ए ई भी एक साइड है, ठीक है. तो व्हाट इज इट, व्हाट इज हैपनिंग हियर इज द लाइन सेगमेंट फॉर्मिंग अ पॉलीगन आर कॉल्ड इट्स साइड. तो ये उसका साइड हो जाता है. अभी नेक्स्ट आपका आता है कॉन्सेप्ट वर्टिसेस क्या होता है, ठीक है. अभी ये वाले डायग्राम में ही हम लोग देखते हैं, ठीक है. यहां पे आप समझ पा रहे हो कि, और एक छोटा सा एक टर्म है एडजेसेंट, ठीक है. वर्टिसेस समझने से पहले हम लोग एडजेसेंट का मतलब समझते हैं. एडजेसेंट, ठीक है, एडजेसेंट आप अगर वर्ड को डिवाइड कर रहे हैं, आपको एक एड वाला पार्ट मिल रहा है, राइट. सो एडजेसेंट इज बेसिकली समथिंग दैट इज आपसे चिपका, चिपक के है, बेसिकली आपका नेबर है, या फिर आपके साथ साथ ही है, या फिर आपके पास है, ठीक है. समथिंग लाइक ए एंड बी, और आपका बी एंड सी. आई होप इट्स अंडर, आप लोग समझ पा रहे हो. एनीवन हैव एनी अदर बेटर एक्सप्लेनेशन, तो आप चैट बॉक्स में मतलब लिख सकते हो, या फिर यू कैन ऑल्सो रेज योर हैंड सो दैट, या तनु, ओके, थैंक यू, ओके, ग्रेट. सो इफ यू हैव एनी अदर बेटर एक्सप्लेनेशन, देन यू कैन ऑलवेज गिव योर इनपुट, ओके. तो अभी एडजस्टिंग ही होता है, मतलब पास पास में जो भी है वो अपने अपने एडजस्टेंट हो जाता है, ठीक है, अपने अपने नेबर्स बेसिकली. तो अभी यहाँ पे आप वर्टिसेस समझते हैं. वर्टिसेस क्या होता है ना, मीटिंग पॉइंट ऑफ अ पेयर ऑफ साइड्स आर कॉल्ड वर्टिसेस. तो हम लोग एग्जाम्पल्स से समझते हैं. तो अगर हम लोग ए ई एक पॉइंट देख रहे हैं, ठीक है, ए ई ये वाला साइड सिचुएटेड नेक्स्ट नेक्स्ट टू और वेरी क्लोज टू समथिंग, राइट, या निर्मल, ग्रेट. राइट, यस, दैट इज द, निर्मल ने जो चैट बॉक्स में लिखा है, सिचुएटेड नेक्स्ट टू और वेरी क्लोज टू समथिंग दैट इज एडजेसेंट, सो इट इज राइट, एंड सो यू कैन अंडरस्टैंड. सो नाउ वर्टिसेस पे आते हैं. तो वर्टिसेस विल बी, एनीवन एल्स वांट्स टू से एनीथिंग एल्स? अभी कॉफिन बॉक्स इज ऑल्सो एन एग्जाम्पल. कॉफिन बॉक्स इज एन एग्जाम्पल ऑफ यू आर टॉकिंग अबाउट अ पॉलीगन, राइट, या राइट, राइट, एब्सोल्युटली. एडजेसेंट साइड्स हैव कॉमन वर्टिक्स, एब्सोल्युटली श्रुति, राइट.
ऑल ऑफ यू आर राइट, ग्रेट. सो वर्टिसेस, उसके पहले जो उनको नहीं बताया हम जल्दी से बता देते हैं कि वर्टिसेस बेसिकली दोनों साइड की मीटिंग पॉइंट को हम लोग वर्टिसेस बोलते हैं. ठीक है, अभी यहाँ ये वाले डायग्राम जो है फिगर वन, इनसे समझते हैं. ए और ई अगर एक पॉइंट है, ए और ई जो आपका जो लाइन सेगमेंट है, जो कि ये पॉलीगन का साइड भी है, ठीक है, ए और ई, और उसके साथ आप ई और डी पकड़ लीजिए, एडजेसेंट, दो एडजेसेंट साइड को आप पकड़ लीजिए. ठीक है, उसके जो मीटिंग पॉइंट है, मीटिंग पॉइंट मतलब ई हो गया आपका मीटिंग पॉइंट, तो ई इज द वर्टेक्स ऑफ दिस साइड, दिस टू लाइन सेगमेंट. ठीक है, ये दो साइड का ई होगा आपका वर्टेक्स पॉइंट. यहाँ पे क्या होगा फिर, वर्टेक्स हो जाएगा आपका ई. ए ई का और ई डी का, ठीक है. और सिमिलर वे में एडजेसेंट वर्टेक्स अगर आपको समझना है, समवन इज राइटिंग समथिंग, कॉफिन बॉक्स इज 3D, फेस ऑफ अ कॉफिन बॉक्स, राइट. अगर कॉफिन बॉक्स का आप सिंबल देख रहे हो, एंटायर बॉक्स इज नॉट, तनु आस्क्ड दिस क्वेश्चन बिफोर. Okay, she asked that coffin box is an example, is also an example of polygon or not. So definitely it is the entire coffin box. To consider it as a polygon, it would be wrong, because entire coffin box आप 2D में उसको नहीं फेंक सकते हो. That has length, breadth, width. Okay, so it is a 3D figurine. तो वो आपका जो कॉफिन बॉक्स का जो फेस है, अगर कॉफिन बॉक्स सबको मतलब ये क्या कॉफिन बॉक्स है, मतलब कुछ भी ऐसे टाइप का शेप होता है, राइट. इसका जो फेस है, ऊपर का जो फेस है, या फिर कोई भी साइड का अगर फेस आप सिंगल आउट करके पकड़ रहे हो, तो दैट वुड डेफिनेटली बी अ लाइक पॉलीगन के अंदर ही आता है. ठीक है, कोई एक साइड को अगर आप पकड़ रहे हो, बट द एंटायर कॉफिन बॉक्स नहीं होगा, क्योंकि दैट इज नॉट अ 2D फिगरिन. अभी We were in vertices, तो vertices समझ लिया हम लोगों ने. और अभी adjacent vertices, adjacent मतलब जैसे निर्मल ने बताया था कि something that is close to each other, something that has that is closely, that is situated next to each other, right? तो similar way में E और D एक adjacent vertices हो जाता है. ठीक है, E और D आपका adjacent vertex है. और ऑडिट टर्म में यहाँ पे एडजेसेंट अगर वर्टेक्स समझने की कोशिश कर रहे हैं हम लोग, तो इसको हम लोग ऑडिट टर्मिनोलॉजी पे बोल सकते हैं. सो दैट इज आपका कि एंड पॉइंट्स ऑफ द सेम साइड of a polygon are called adjacent vertices. ठीक है, ठीक है. और वर्टेक्स और वर्टिसेस में आपको पता है वर्टेक्स सिंगल वन, और मतलब प्लूरल फॉर्म इट्स वर्टिसेस, तो दो हो गया, तो ई और डी वर्टिसेस हो गया. ठीक है, एडजेसेंट वर्टिसेस. एंड अभी नेक्स्ट कॉन्सेप्ट क्या जाता है, आपका एंगल्स आ जाता है नेक्स्ट कॉन्सेप्ट. ठीक है, हम लोगों ने पॉलीगन का थोड़ा बहुत कॉन्सेप्ट समझ लिया, तो अभी साइड हम लोगों ने जान लिया क्या होता है, वर्टेक्स जान, वर्टिसेस या वर्टेक्स, vertex जो है that we got to understand diagonals. Okay, diagonals. अभी diagonals पे आते हैं पहले. Okay, diagonals. Let's understand what diagonals are. So for that, we need to clear out a little bit यहाँ पे.
Okay, this much is enough. So now diagonals will be basically दो वर्टेक्स को ज्वाइन करने के बाद हम लोगों को डायगोनल मिलता है, ठीक है, दो ऑपोजिट वर्टेक्स को. ऑपोजिट मतलब आपको पता है कि ए का ऑपोजिट यहाँ पे, लाइक ऑपोजिट मतलब उल्टा, उल्टे तरफ जो भी है, ठीक है. एडजेसेंट, एडजेसेंट इज पास वाला एंड ये वाला लाइक उल्टा साइड में जो भी है, ठीक है. तो बेसिकली ज्वाइनिंग टू वर्टिसेस वी विल गेट आपका डायगोनल्स. तो यहाँ पे अगर आपको इलस्ट्रेशन से समझना है तो इलस्ट्रेशन इट वुड बी फॉर एग्जांपल दिस वाला डायग्राम में. यहाँ पे एक स्टार बन रहा है, ठीक है. अंदर आप इफ यू ऑब्जर्व द एंटायर डायगोनल वाला डायगोनल का सिचुएशन, यू विल गेट कि दिस इज फॉर्मिंग अ स्टार. बट व्हाट इज अ डायगोनल बेसिकली, ये डी और बी जो है, ये जो लाइन जो डी और बी को बना रहा है, इसको हम लोग डायगोनल बोलते हैं. सिमिलर वे में जो ए और डी को जो जोड़ रहा है एक लाइन, इसको हम लोग एक डायगोनल बोलेंगे. सिमिलर वे में सी और ई को जो दो लाइन जोड़ रहा है, दैट वुड बी कॉल्ड एज डायगोनल. सिमिलर ए और सी भी एक सिमिलर दैट वुड फॉर्म अ डायगोनल अगेन, एंड ई और बी अगेन इट वुड बी अ डायगोनल. ओके, सो डायगोनल का अगर आपको इफ यू वांट टू नो अबाउट लाइक डायगोनल का जो भी डेफिनेशन, इफ यू आर यू हैव टू फाइंड आउट व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ अ डायगोनल, सो यू कैन डेफिनेटली अंडरस्टैंड कि डायगोनल एक स्ट्रेट लाइन ही है जो कि कनेक्ट करते हैं ऑपोजिट कॉर्नर ऑफ अ पॉलीगन. ये जो कॉर्नर्स है, ये कॉर्नर्स को कनेक्ट कर रहा है ये लाइन. सिमिलर वे में डी और बी ये दो कॉर्नर को कनेक्ट कर रहा है अपने अपने वर्टिसेस से. सो अगर दिस इज अ वर्टेक्स ऑफ दिस पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ दिस एंटायर ऊपर वाला पार्ट, तो डी एक वर्टेक्स है, तो ये दो ऑपोजिट कॉर्नर्स को एक डायगोनल भी कनेक्ट कर रहा है थ्रू वर्टिसेस. तो बी भी एक वर्टेक्स हो गया, ठीक है. और सिमिलर वे में ई और सी में, सी और ई अगर एक वर्टिसेस है और एक कॉर्नर ऑफ दिस पर्टिकुलर पॉलीगन है, तो ये ई वाला वर्टेक्स से स्टार्ट होके सी वाले वर्टेक्स पे ये जो लाइन जा रहा है, दैट इज कंसिडर्ड एज द डायगोनल. और डायगोनल का प्रॉपर्टी यही होता है कि इट वुड बी अ स्ट्रेट लाइन, कोई कर्व नहीं होगा, देयर वोंट बी एनी सॉर्ट ऑफ एनक्लोजर और एनीथिंग एज सच. सो इट वुड बी अ स्ट्रेट लाइन एंड इट वुड कनेक्ट द ऑपोजिट कॉर्नर्स. तो दो कॉर्नर को हमेशा कनेक्ट करेगा और जो कि ऑपोजिट होगा एक दूसरे का, ठीक है. अभी नेक्स्ट इज एंगल्स, विच आर वेरी एसेंशियल to understand anything. So angles mein, if you want to understand, so angles are again it's made up of corners, theek hai. To ye wale point pe bhi ye e ek angle hai aur this is the symbol of an angle, so e bhi ek angle hi hai, c bhi ek angle hi hai, d b a sare angles hi form kar rahe hain. So we can understand through this is someone is asking something. Okay, no, someone just joined. Okay, so angles are basically the corners of any figure, of any kind of shapes, ठीक है. तो यहाँ पे भी आप देख सकते हो कि angles का जो kind of
definition है, that is the vertex is where two lines, rays or line segment meet. तो ये तो हम लोगों ने समझ गया कि कोई भी रे हो गया या लाइन सेगमेंट हो गया या टू लाइंस जहां पे मीट करते हैं, दैट इज द वर्टेक्स ऑफ अ पॉइंट. एंड देन डायगोनल्स आर लाइन सेगमेंट्स हुज एंड पॉइंट्स आर वर्टिसेस. तो डायगोनल भी आपको समझ आ गया कि उसका एक लाइन सेगमेंट ही होता है डायगोनल भी, उसका भी एंड पॉइंट और स्टार्टिंग लाइक इनिशियल पॉइंट और एंड पॉइंट आपको पता ही होता है. तो एंड दैट इज अगेन अ लाइन सेगमेंट. और वही लाइन सेगमेंट का जिनका एंड दो पॉइंट पता है और जिनका एंड दो पॉइंट एक वर्टिसेस है, तो वो आपको एक डायगोनल मिल जाता है ऑपोजिट कॉर्नर्स में जो कनेक्ट भी करते हैं अपने एक दूसरे को. ठीक है, अभी इन अ पॉलीगन अ वर्टिक्स इज द टू एजेस और द साइड्स दैट मीट ईच विद ईच अदर. एंड देन एनी टू साइड्स दैट आर विद अ कॉमन एंड पॉइंट आर कॉल्ड एडजेसेंट साइड्स ऑफ एन पॉलीगन. मतलब कॉमन एंड पॉइंट जो भी है वो एडजेसेंट साइड है, और उसके साथ साथ ही कॉमन लाइक एक साइड का जो एंड लाइक सेम साइड ऑफ अ पॉलीगन का जो भी एंड पॉइंट्स होते हैं, दैट इज द वर्टिसेस लाइक एडजेसेंट वर्टिसेस. लाइक पास पास में जो भी वर्टिसेस है दैट विल बी द एडजेसेंट वर्टिसेस. एंड एंगल्स आर द कॉर्नर फॉर्मेशन ऑफ दैट पर्टिकुलर फिगर. सो बेसिकली टू रेज form an angle like are called arms or side of an angle. तो अगर आप ray पकड़ रहे हो, let's move to the next page. तो अगर आप दो ray को पकड़ रहे हो, ठीक है, so दो ray भी form एक angle बना सकते हैं, and this will be the arms. ये आपका arms, जैसे हमारे पास भी arms है, hands है, this will be the hands of this particular ray. तो ये दो एक एंगल बना रहा है. दिस कॉर्नर पॉइंट विल बी द एंगल ऑफ दिस टू रे. ठीक है, एंड दिस कॉमन इनिशियल पॉइंट इज द वर्टेक्स ऑफ दैट पर्टिकुलर एंगल. दिस इज अगेन द वर्टेक्स ऑफ दैट पर्टिकुलर एंगल. तो ये सब कुछ फ्रॉम दिस ओनली वी कैन अंडरस्टैंड ऑल ऑफ दीज आर इंटरलिंक्ड और ऑल ऑफ दीज आर कनेक्टेड काइंड ऑफ टू ईच अदर. तो अभी एंगल्स में एक इंटरेस्टिंग पार्ट है एंगल्स का, दैट इज इंटीरियर एंगल एंड एक्सटीरियर एंगल, जो कि हम लोगों को और अच्छे तरीके से समझ में आएगा वेन वी विल बी अंडरस्टैंडिंग फिगर्स एंड ऑल. बट यहाँ से हम लोग थोड़ा सा समझ सकते हैं कि ये वाले पोर्शन में ए बी और सी, अगर दिस इज ए इज एन एंगल राइट, और यहाँ पे कोई भी एक पॉइंट पकड़ रहे हैं, फॉर एग्जाम्पल दिस इज अ वाई पॉइंट एंड दिस इज एन एक्स पॉइंट. ठीक है, तो ये जो फिगरिंग या मतलब ये जो इलस्ट्रेशन मैंने आप देख सकते हो बी ए सी. ठीक है, ये वाला जो इलस्ट्रेशन आप देख सकते हो यहाँ पे, ठीक है, यहाँ का एक ये वाले इलस्ट्रेशन में एक इंटीरियर पॉइंट इंटीरियर पार्ट है. मतलब ये वाले फिगर में एक इंटीरियर पार्ट तो है ना. लाइक लेट मी चेंज द कलर. ओके, सो this is the interior part of this entire figure. So we can understand this y point is inside that interior part of this particular figure, of this particular illustration, and this x part is an exterior part of this entire illustration. So x is at the outside. Matlab exterior interior agar kisi ko nahi pata hai kya hota hai, to interior matlab andar, मतलब एक रेस्ट्रिक्टेड एरिया के अंदर जो भी होता है, तो दैट इज इनसाइड यू और दैट इज इंटीरियर. लाइक जैसे कि अपने में हमारे अंदर हर्ट है, लिवर है, तो दैट इज हमारे अंदर है राइट. एंड सिमिलर वे में अगर इफ वी आर कंसिडरिंग हमारे बुक्स जो हमारे हमारे साइड में है, ठीक है, हमारे पास पास जो भी बुक्स है या फिर वी हैव आवर कबर्ड्स एंड ऑल, तो दैट इज आउटसाइड लाइक एक्सटीरियर में है. ठीक है, हमारे बाहर है, मतलब हमारे बाहर मतलब हमारे हमारे अंदर नहीं है वो. ठीक है, हमारे साइड में या फिर हमारे बाहर ही है. ठीक है, सो दिस इज दैट इज द एक्सटीरियर पार्ट. तो सिमिलर वे में इंटीरियर और एक्सटीरियर एंगल का यही कॉन्सेप्ट है. जो भी एंगल के अंदर लाइक एंगल के जो भी एरिया ऑफ एंगल लाइक इंटीरियर जो पोर्शन इंटीरियर रीजन ऑफ एंगल के अंदर जो भी पॉइंट आता है, दैट विल बी the interior angle, like interior part of that particular angle, or x
ये वाला आपका जो भी एक्सटीरियर में रहेगा वो आपका बाहर है, तो उसको हम अंदर नहीं लेंगे, तो उसको बाहर ही रखने रहने देंगे. तो सिमिलर वे में एक्स विल बी द एक्सटीरियर पार्ट ऑफ इट. ठीक है, लाइक इन दिस पर्टिकुलर डायग्राम वी कैन अंडरस्टैंड, अगर दिस इज द फिगर ए बी सी, y इज इनसाइड इट बिकॉज y आपका इंटीरियर इंटीरियर एरिया रीजन के अंदर है एंड x इज एट द आउटसाइड पार्ट ऑफ इट. सिमिलर वे में अगर हम लोग एक डायग्राम देख रहे हैं, let me change the color again. So if you are seeing this particular again this, और एक ray ही लेते हैं अभी. तो in this particular ray, if you are considering for example D, O and F, ठीक है, अभी D O F में we are considering A as an interior point and C as an exterior point. तो और एक है पार्ट, फॉर एग्जाम्पल दिस इज अनदर रे, हम लोग इसके अंदर से ही और एक रे निकाल लिए और ये वाले को हम लोगों ने नाम दे दिया आपका क्या नाम देंगे, डी ओ एफ, इसको जी दे देते, ठीक है. तो ये दो एंगल निकल गया, ठीक है, डी ओ जी डॉग, मतलब डॉग नहीं है, मतलब डी ओ जी है, ठीक है, और डी ओ एफ ये वाला एंटायर, और एक हो गया आपका ये, और एक हो गया आपका जी ओ एफ, ठीक है, ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट हो गया, ठीक है, तीन एंगल हो गया. तो अभी डीओजी में इंटीरियर जो है डीओजी का वो है डीओजी, ठीक है, ये वाला पार्ट. अभी फिर से कलर चेंज करते सो दैट इट्स वेरी it's visible for you all. So DOG is this one, right? So इसका जो interior है, I for I N T for interior, ये होगा आपका interior point होगा A. और अगर आप G O F देख रहे हो, इस वाले को देख रहे हो, then A will be an exterior point for it. A इसके बाहर है, ये वाले angle के बाहर है, ठीक है, ये वाला जो एंगल है इसके बाहर है ए पॉइंट. सिमिलर वे में ये एंटायर को देखते हैं हम लोग अभी. किसी ने हाथ उठाया था, आई गेस दैट्स बाय मिस्टेक, ओके. तो अभी ये एंटायर वाले को देखते हैं. एंटायर में आपका क्या आ जाता है, डी, ओके, डीओजी डीओएफ जो है अभी एंटायर, दिस वन डीओजी डीओएफ, ये वाला क्या कर दिया मैंने, अच्छा एफ ओ एफ क्या लिखा मैंने, डी है ये, ठीक है, दिस इज डी. तो फर्स्ट इज जीओएफ का हम लोगों ने समझ लिया क्या इंटीरियर एक्सटीरियर पॉइंट ए के रेफरेंस से. अभी हम लोग डीओएफ देखते हैं. डीओएफ में भी ए आपका इंटीरियर में है, इंटीरियर इसका ए ही है, इंटीरियर पॉइंट था. अभी सी एक पॉइंट था, भूल तो नहीं गए आप लोग, सी एक भी एक पॉइंट था. तो सिमिलर वे में DOF का एक्सटीरियर पॉइंट होगा आपका C, क्योंकि C तो ये पूरे रे वाले जो जो इलस्ट्रेशन मैंने बनाया है उसके बाहर ही है. अभी C GOF के भी एक्सटीरियर ही है. एंड DOG के भी एक्सटीरियर है. सबके बाहर ही है ये पूरा. सी तो एक्सटीरियर पॉइंट ही है, ठीक है, ये वाला पार्ट होता है. और सिमिलर वे में अगर यहाँ पे भी एक पॉइंट पकड़ लेते हैं हम लोग एक्स, तो ये एक्स हो जाता फिर आपका जीओएफ के इंटीरियर. तो ऐसे ही होता है, बहुत बेसिक कॉन्सेप्ट्स है, मतलब इनके टर्मिनोलॉजी पे ही आपको इनके मतलब समझ आ जाते हैं. इफ यू आर अवेयर अबाउट द मीनिंग ऑफ दिस एंटायर टर्मिनोलॉजीज, मतलब कुछ कुछ ऐसे इजी मीनिंग्स जो इनसाइड आउटसाइड इंटीरियर एक्सटीरियर इन सबसे समझ आ जाता है. नाउ वी कैन नाउ विल गेट इनटू लाइक सम इंटरेस्टिंग फैक्ट्स. अभी तो मतलब आज के क्लास इट्स ऑलमोस्ट एंड के तरफ ही आ गया है. सो राइट नाउ वी विल गेट इनटू सम इंटरेस्टिंग काइंड ऑफ, लेट मी सी इफ देयर इज एनी अदर स्लाइड आई हैव मेड ऑर नॉट. ओके, सो इट्स अबाउट ओके एंगल्स के बारे में हम लोगों ने जान लिया. तो द नेक्स्ट पार्ट्स, नेक्स्ट पार्ट आर
ट्रायंगल क्वाड्रिलैटरल वी विल गेट टू इट इन द नेक्स्ट क्लास. ठीक है, उनके काफी सारे कॉन्सेप्ट है और उनको भी लाइक ये भी आपका पॉलीगन्स के अंदर ही आ जाता है बिकॉज ऑल ऑफ दीज आर लाइक आपके एनक्लोज सिंपल फिगर्स ही है. ठीक है, अभी थोड़ा सा और 5 मिनट ही लगेगा. आई विल डिस्कस अबाउट फ्यू थिंग्स, फ्यू इंटरेस्टिंग फैक्ट्स अबाउट ज्योमेट्री ओनली. तो इंटरेस्टिंग फैक्ट्स एज इन आई वुड लाइक टू आस्क दीज क्वेश्चन एज इन कि व्हाट डू यू थिंक लाइक हाउ ज्योमेट्री इज एसेंशियल और व्हाट इज द इफेक्ट ऑफ ज्योमेट्री इन आवर लाइफ, लाइक हाउ इट इज इम्पोर्टेंट फॉर अस इन आवर डे टू डे लाइफ और फॉर दैट मैटर इन आवर डेली लाइफ और अर्थ के लाइक ह्यूमन इफ वी ऑल आर ह्यूमंस तो हाउ इट इफेक्ट्स ह्यूमन बीइंग और आवर लाइफ आवर बीइंग या फिर हमारे वे ऑफ लिविंग में हाउ दीज कॉन्सेप्ट्स और हाउ ज्योमेट्री हेल्प्स अस. I wanted to know that if anyone has any answer, like how basically the question is how geometry helps us in our day-to-day life or us as humans, or how does it help us in general? Ek do point karke aap bahut bata sakte ho. There are like 1 or 2 points. There will be. It helps us in construction, right? Right, Shubham, absolutely right. Okay, so I'll not take much time. It's already 3:01, so I'll discuss it quickly. So Shubham is absolutely right. It helps us in construction. It helps us in everything actually. तो अगर हम लोग एक star की shape भी समझने की कोशिश कर रहे हैं, so that's yeah land dispute. Okay, yes, absolutely right. Solving astronomy distance, right? Mayank, alum, okay. Graphs, it helps a lot, right? It actually frames our life. Hamare houses bhi inhi concepts mein bane hain. In even the ventilation through which our houses are like, hamare ghar bhi alive hai through this ventilations and also windows, ventilations, doors. All of these fall under the concepts of geometry only. Okay. Okay, great. So now, and all of us know this particular एक बहुत एक brilliant company है. जैसे हम लोग बचपन में, let's go back into our like childhood days. हम लोग Lego के साथ खेलते थे काफी time. Lego मतलब building blocks जो होता है, छोटा छोटा और yellow color, red color का blocks रहते थे और वो blocks हम लोग फिर build करते थे एक shape में, जो कि घर के तरह हम लोग शेप में बनाते थे. या फिर देयर यूज्ड टू बी लिटिल ह्यूमंस एज वेल लेगो के सेट्स में. और यस राइट, एंड वी यूज्ड टू हैव दीज, वी यूज्ड टू बिल्ड सिटीज एज वेल. वी कुड बिल्ड सिटीज और लेगो के एडवांस फॉर्म्स में काफी सारे लाइक इंडियन जो भी हेरिटेज साइट्स है वहां के भी काफी सारे हम लोग वो बना सकते थे फिगर, लाइक वहां के भी काफी सारे कुछ कॉन्स्ट्रक्ट कर सकते थे. जैसे ताजमहल वी कुड कॉन्स्ट्रक्ट डिफरेंट थिंग्स. और ये पूरा कंपनी जो है, दिस कंपनी इज एक्चुअली इट्स एक्चुअली ह्यूज एंड इट्स द लार्जेस्ट एक्चुअली टॉय मेकर इन द एंटायर वर्ल्ड. तो ये पूरा इनके जो पूरा कॉन्सेप्ट है, इनके पूरा जो प्लास्टिक कंस्ट्रक्शन टॉयज के जो कॉन्सेप्ट है, दैट इज ऑल्सो काइंड ऑफ एक पूरा ह्यूज बिजनेस क्रिएट कर लिया ओनली बिकॉज ऑफ दिस कॉन्सेप्ट, लाइक ज्योमेट्री का ये कॉन्सेप्ट की वजह से. एंड इट्स अ डेनमार्क बेस्ड कंपनी. या वी कंस्ट्रक्टेड मेनी हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट्स, टेम्पल्स एक्सेट्रा. राइट. एंड अनदर इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट, अनदर इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट फैक्ट अबाउट लेगो कंपनी इज इनके अभी जो सीईओ है, इसके पहले वाले जो सीईओ थे, लाइक 2016 के जो बहुत शॉर्ट पीरियड के लिए एक सीईओ थे, ही वॉज एन इंडियन इज वेल, लाइक इंडियन ऑरिजिन थे. ही वॉज नॉट एन इंडियन, ही इज अ ब्रिटिश बिजनेसमैन, बट देन वो एक इंडियन ऑरिजिन ब्रिटिश बिजनेसमैन थे. तो या एंड आई गेस हिज नेम वॉज
Bali something, Bali Pada or something. Okay. So, and another thing I wanted to ask that does anyone know like who is the father of geometry or from where did we come, from where did we get all of these concepts? Ye sare jo theories hai, who kind of informed us about all of these? Anyone? Elius. Right. Euclid. Right. And anyone like knows anything like any extra like किसी को पता है उनके बारे में something? Okay, great. So everyone knows the name, but does anyone know anything about him in general? Like Euclid ke bare mein, does anyone know about this great mathematician and how he kind of came to being or anything as such? Okay. I guess no one is writing. Okay, so I'll just quickly discuss few pointers right about Euclid. So he was a great mathematician before the birth of Christ. Okay, so around 2 millennium before Christ he was born, and then okay. So apart from that, he was from Alexandria, Egypt. And he wrote like his views on this particular like geometry, this concept was there's this famous, very famous saying जो कि यूक्लिड ने बताया था कि the natures of the laws of nature, जो कि नेचर्स के जो लॉ है, are but the mathematical thought of God. So it doesn't matter, like it doesn't matter as in it doesn't really like he didn't want to kind of impact our thoughts behind the existence of God or something, but he wanted to emphasize on the fact that how mathematics is an integral part of everyone's life and everyone's day-to-day life. It's not just about calculation, it's not just about apne hisab rakhna and all, it's about our entire like our sense of being only. So he wanted to emphasize on that part. Yes, Nirmal, you're also right. It's around 300 before Christ. Yeah, right. So he wanted to kind of emphasize on that fact. So he has his Euclid's a very famous saying is that the natures of law are but the mathematical thought of God. It doesn't really he doesn't really wanted to kind of emphasize on the fact that regardless, basically regardless of the fact that whatever you think about God, whoever you pray, or like whether you believe, even like there are people who doesn't even believe that there is God, or you could be an atheist, okay, but then it shouldn't affect the sense of mathematics or the sense of like kind of this logical thinking of yours. So he wanted to say that, and regardless of your views of God or whether a God exists or not, or the nature of God, irrespective of all of these facts, there is something that is undeniable, that is this entire the laws of nature, that how our nature works and how it kind of performs and how we as a human are here, and the entire concepts around which is also a sort of mathematical thinking of God, mathematical thoughts of God. He calculated the supreme being of which is a little higher than us, the being that gives us the energy, or the being that gives us the tenacity to go on every day in our day-to-day lives. So his mathematical thoughts or his calculative thoughts are a result of this particular laws of nature and all. Okay, so apart from that, he also kind of formed this
concept, this 2D concepts of geometry. So there was this three major parts of this geometry. First is the Euclidean geometry, which we know as it is. Then the spherical is there. Then hyperbolical is there. And in Euclidean geometry, we are kind of understanding that part only as of now. Okay, we are understanding the basics only. So there are five postulates of Euclidean again. So you can go through all of these in detail. Like you can Google it and you can understand it if you have the if you have some curiosity about Euclidean, you can understand him on a better note. But I just wanted to give like little information. So I'm just kind of discussing that only. Apart from that, Euclidean also kind of formed all of his elements, like all of his knowledge, into 13 volumes. So 13 volumes were available up until 1570 in Greek, like unke language, jo language mein unhone likha tha, like it was available in that particular language. And then in 1570, this entire postulates, like entire volumes of 13, this got translated into English, and then the entire world and everybody came to know about it. And another interesting fact about Euclid is nobody really knows how he looked like. But whatever form of Euclid we see right now, like jo bhi hum log dekhte hain, jo bhi representation, jo bhi impression of Euclid hum log dekhte hain in Google. I have also tried to search like some pictures so that it would have been easier for me to kind of make people aware about how this person looked. But when I started when I started kind of reading on Euclid, I got to know that Euclid ka actual picture, like actually kaise dikhte the, actually kaise how he looked, it is not available anywhere. It is the impression of Raphael karke ek painter hai. There is this painter named Raphael. So inke unke impression, like unke painting ke through sabko pata hai. And that painting is also a form, like wo painting maybe he illustrated his teaching, like jab wo padha rahe the Alexandria mein, to that Raphael tried to kind of paint him teaching in Alexandria. So that is also very interesting, which I found ki ek insaan jo jinhone itna, like someone who did so much, but due to like tab मतलब उनके कोई पिक्चर एज इन कोई रिप्रेजेंटेशन कोई एक्चुअल रॉ फॉर्मेट के पिक्चर्स इज इट्स नॉट अवेलेबल एज ऑफ नाउ सो दैट्स अबाउट इट एंड एज वी हैव डिस्कस्ड आल्सो द पर्पस ऑफ द ज्योमेट्रिकल शेप्स तो ये एक विजुअल सेंस देते हैं हम लोगों को एंड विच इज वेरी एसेंशियल फॉर अस तो दैट्स अबाउट इट एंड दैट्स अबाउट टुडेज क्लास इफ एनीवन हैज एनी क्वेश्चन यू कैन ऑलवेज पिंग मी और यू कैन ऑलवेज मेंशन इट in the basic foundation kind of group, or if you want any other information on this particular topic, then I will definitely kind of share with you on the next class or something, or you can mention that to me as well. And if you all want to kind of teach for some time, like for 15-20 minutes in the next class, you can also mention that to me so that we can figure out some collaborative class or something like that. If anyone is interested to do so that would be also interesting, because hum log hi, like this might become monotonous as well, to thoda sa interactive bhi ban jayega in that way. So it would be like you all can also contribute towards this venture jo ki sir ne start kiya hai hum logo ke saath, so we can all collaborate together and we can share each other's knowledge. Like we do, like आप लोग भी पढ़ाते ही हो, ये चैट बॉक्स में पढ़ाते हो, बस वॉइस नहीं आता है आप लोगों का. तो ओके सो निर्मल, द नेक्स्ट टॉपिक ऑफ फॉर डिस्कशन विल बी, आई जस्ट नीड टू चेक, क्योंकि ये वाले पार्ट पे तो लाइक दिस ज्योमेट्रिकल आइडिया की थोड़ा सा ही बाकी है. दिस लाइक आपके क्या बोल क्वाड्रिलैटरल ट्राइंगल्स देन सर्कल्स all of those like different like kind of classifications, jo bhi shapes hai un sab ke classifications, un sab ke bare mein we'll understand that. So if you want to contribute, Nirmal or anyone else as well, so you can definitely say that as in the to me so that we can figure out something like that.
Thank you, guys. Thank you for being here. कोई क्वेश्चन है? नहीं है क्वेश्चंस, तो एवरीवन इज राइटिंग थैंक यू ओनली.